जॉन डियर से भरा ट्रक टॉप मॉडल आ रहा है भाई। CRD इंजन भी मिक्स ट्रैक्टर है सभी। सबसे बड़ा ट्रैक्टर वो AC कैबन खड़ा। अभी इस ट्रेले को उतारेंगे। राम राम सभी किसान भाइयों को। आज देख रहे हो आप पूरा ट्रेला जॉन डियर ट्रैक्टरों का भरा हुआ। एक AC का बना रहा 50-75 ये। अभी इस ट्रेले को खाली करेंगे। बिल्कुल नए ट्रैक्टर है। 23 के मार्के के टॉप मॉडल CRD इंजन के साथ है ये ट्रैक्टर। अड़ गया चालू कर दिया। अभी उतारेंगे ट्रेले में को। पूरा ट्रेला आया हुआ है। सबसे बड़ा भी ऐसे बंदी आया हुआ है ट्रैक्टर। अभी तो पहला 52-10 को उतारेंगे। पूरा ट्रेला हुआ है। बावन 10 उतार दिया हुआ है। गियर प्रो दूसरे ट्रैक्टर की तैयारी कर दी हुआ है उतारने के लिए। गेरी थी पल्ला भिजवा दी फिर पल्ला भिजवा दी। दूसरा ट्रैक्टर उतर गया 52-10 गियर प्रो। एक वो खड़ा साइड में देखियो। टॉप मॉडल आ रही है ट्रैक्टर। फोटो खींचूं। ट्रैक्टर उतार रहे हैं भाई। पूरा ट्रेला भरा हुआ था।
गांव 10 4x4 ट्रैक्टर है।